मैं लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ, हिंदुस्तान मैं तुझे तोहफे में मिला हूँ, मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ। ऐसे काम नहीं चलेगा, ऐसे नहीं पढ़ूंगा इस नज्म को, इस नज्म को हंगामों में पढ़ूंगा। और आपकी दुआ रही तो एक दिन इंशाल्लाह, आपकी दुआ रही तो एक दिन इंशाल्लाह लाल किले की दीवारों पर खड़ा होकर पढ़ूंगा। ये मेरा यकीन है, ये मेरा अहद है कि मैं लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ। जो जहां खड़े हैं, जैसे खड़े हैं, मुझे पता है पिछले 7 घंटे 8 घंटे से आप परेशान जमीन में बैठे हैं, परेशान हो रहे हैं। रमेश सूद का एक शेर है कि नया पाने की चाहत में पुराना छूट जाता है, तुझे अपनाऊं तो मुझसे जमाना रुक जाता है। मोहब्बत पढ़ने लिखने में बहुत आसान है, लेकिन मोहब्बत को निभाने में पसीना छूट जाता है। मैं जानता हूं आप बैठे हुए हैं, लेकिन आपकी मोहब्बत को सलाम, आपकी उर्दू दोस्ती को सलाम, आपकी शायरी के लिए जो मोहब्बत है दिल में उसको सलाम। ये जो साथी आप बैठ रहे हो, ये भाई को बिठा लो, तूने तो कपड़े भी पिंक कलर के पहने हुए माशाल्लाह। मैं लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ, हिंदुस्तान मैं तुझे तोहफे में मिला हूँ, मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ, के मेरे और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। पहुंचिएगा जहां मैं आपको पहुंचाना चाहता हूं, यहां मेरे हैदराबाद के दोस्त बिलाल साहब, जुनैद साहब, फिरासत साहब सब बैठे हैं, अहमद हमारा साथी यहां बैठा हुआ है। मैं पढ़ता हूं, मुझे लगना चाहिए कि जो एहसास, जो चिकोटी में काटना चाह रहा हूं, जो झंझोड़ना चाह रहा हूं, वहां तक आप पहुंच पाए हैं कि मेरे बनाने वाले से नफरत भी है उनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। सदियों की गवाही है मेरी लाल दीवारें, भारत की सिपाही है मेरी लाल दीवारें, देखा गया एक ख्वाब हूँ मैं शाहजहां का, देखा गया एक ख्वाब हूँ मैं शाहजहां का, तामीरे कामयाब हूँ मैं शाहजहां का, तारीख के तारीख के पन्नों का मैं शिकवा हूँ, किला हूँ मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ। अगला बंद पढ़ता हूँ, और इस बंद में लाल किले की दीवारों से जो तकरीरें हुई हैं माजी में और हाल में, उसे फिरोता हूँ और दुआएं मांगता हूँ। के नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूँ, मैं लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूँ। जब तारीख से नाम मिटाए जा रहे हो, तब मुझे लगता है कि वक्त के शायर की जिम्मेदारी है कि अलल एलान उन नामों को पुकार के बोले, ताकि आने वाली नस्लें याद रखें कि जब जबानों पे पाबंदी थी, जब जहनों पे पाबंदी थी, तब कुछ लोग बिना डरे हुए बोल रहे थे आपकी दुआओं के भरोसे। मैं पढ़ता हूं और आपसे दुआ मांगता हूं। के नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूं, मैं लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूं, राजीव अटल सबके हूं अल्फाज समेटे। अगला जो मिसरा है ना, परवनी मुझे सुन के बताएगा। राजीव अटल सबके हूँ अल्फाज समेटे, खामोश समन मोहनी अंदाज समेटे। और दाद तो मुझे अब चाहिए कि राजीव अटल सबके हूँ अल्फाज समेटे, खामोश
मनमोहनी अंदाज समेटे मैं इंदिरा के जज्बे सफौलाद रहूंगा। तैयार रहना परभनी वालों। मैं इंदिरा के जज्बे सफौलाद रहूंगा, आबाद था आबाद हुआ आबाद रहूंगा। फिर से पढ़ना। नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूं मैं, लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूं, राजीव अटल सबके हूं अल्फाज समेटे खामोश समन मोहनी अंदाज समेटे मैं इंदिरा के जज्बे सफौलाद रहूंगा, आबाद था आबाद हुआ आबाद रहूंगा। मैं हिंद के हर शख्स की चाहत का सिला हूँ मैं, लाल किला लाल किला लाल किला हूँ मैं, लाल किला हूँ। आखिरी बंद पढ़ता हूँ इस नज़्म का, और अब तक पूरी रात जिन्होंने हाथ नहीं खोला उनसे मुझे कोई शिकायत नहीं है, लेकिन इन मिसरों पे चुप रह गए तो मैं समझूंगा कि हाँ सच में मैं किसी मशारे में नहीं बल्कि किसी कब्रिस्तान में खड़ा था। मैं पढ़ता हूँ आखिरी बंद इस नज़्म का साफ के बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूं, बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूं, सुन ले हुकूमत तेरी जागीर नहीं हूं, बेशर्म सिया। चचा बार बार खड़े होते हैं ना तो लगता है कि अभी जिंदा दिली बची है परभनी में, अल्लाह इन्हें सलामत रखे, कमाल के बुजुर्ग हैं। देखिए एक बुजुर्ग आदमी का जोश, इनकी जिंदा दिली देख के हमारे नौजवानों को थोड़ी तो शर्म आनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं। क्या जज्बा है, अल्लाह इनके इस जज्बे को बचा के रखे। उदय प्रताप का एक शेर है, हिंदी के एक बड़े कवि हैं उदय प्रताप जी, उनका एक शेर है कि हमारी कश्ती को पार लेकर फकत हमारा हुनर गया है, नए खेवैये कहीं ना समझे नदी का पानी उतर गया है। अल्लाह इन्हें सलामत रखे, इनके जज्बे को सलामत रखे। मैं आखिरी बंद पढ़ता हूँ के बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूँ, सुन ले हुकूमत तेरी जागीर नहीं हूँ, के नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता। दांत तो अब चाहिए, ताली तो अब मांगता हूं आपसे, जो अगले तो दो मिसरे आने जा रहे हैं उस पर। के बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूं, सुन ले हुकूमत तेरी जागीर नहीं हूं, नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता, अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा। डाइट से लेके यहां तक पीछे तक तैयार रहना।
अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा, गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। के अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा, गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। और जो काफिया है शायर दोस्तों से उसकी दाद मांगता हूं कि अंदाज थोड़ा आप थोड़ा सा पीछे हो जाए, थोड़ा सा पीछे हो जाए यार, हम तो इतनी सिक्योरिटी लेकर के वहां नहीं चलते जहां उनके सामने खड़े होकर के बोलते हैं, तो यहाँ क्या करें। क्या आरजू करूं मैं तेरी आरजू के बाद, के अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा, गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। वो फूल हूँ जो खार की छाती पे खिला हूँ मैं, लाल किला हूँ। बहुत शुक्रिया आपका।